हेलो एवरीवन, मैं पूनम एंड वेलकम टू फूड डायरी। आज मैं आप लोगों से इंडियन स्टाइल वेज मैक्रोनी बनाने की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो आइए देख लेते हैं वेज मैक्रोनी बनाने के लिए हमें क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। यहाँ मैंने 2 टमाटर लिया है और इसे रफली चॉप कर लिया है। 1 प्याज, इसे भी रफली चॉप किया है। 1 शिमला मिर्च और थोड़ी सी बीन्स ली है और इसे बारीक काट लिया है। मसालों में हमने लिया स्वाद अनुसार नमक, 1 छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। आप इसकी जगह नॉर्मल लाल मिर्च का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। बस इतने से ही मसाले चाहिए। अब चलते हैं गैस की तरफ। सबसे पहले हमने मैक्रोनी को उबालना है, तो उसके लिए एक पतीला लेंगे और लगभग 1 लीटर पानी डालना है और इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। मैक्रोनी उबालते वक्त नमक डालना जरूरी होता है ताकि मैक्रोनी के अंदर तक जो टेस्ट आता है वो इसी नमक की वजह से आता है। अब इसमें मैक्रोनी डालेंगे। मैं यहाँ पर 1 कप मैक्रोनी यूज कर रही हूँ। बस इसे एक बार मिक्स कर देंगे और इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में बहुत ही आराम से मिक्स करेंगे ताकि मैक्रोनी टूटे ना। अगर आप मैक्रोनी को बहुत ही ज्यादा मिक्स करते रहेंगे तो ये टूट सकती है, तो इसे अपने आप ही उबलकर ऊपर आने तक छोड़ देंगे। ये देखिए मैक्रोनी उबल गई है। मैक्रोनी को हल्का सा कच्चा रहने देंगे। गैस को बंद कर देंगे और इस मैक्रोनी को छान लेंगे। वैसे भी मैक्रोनी का जब तक हम मसाला बनाएंगे तब तक मैक्रोनी में जो हीट होगी उससे मैक्रोनी अपने आप ही पक जाएगी। इस तरह से इसे प्लेट में फैलाकर रखें। अगर आप इसे एक जगह रखेंगे तो ये चिपक जाएगी। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। यहाँ मैंने गैस पे पैन रखी है और इसमें डालेंगे हम 2 बड़ा चम्मच तेल और इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। अगर आपको जीरा डालना पसंद नहीं है तो जीरा अवॉइड कर दे। जीरे को चटकने दे। फिर डालना है प्याज, मिक्स कर देंगे। प्याज को हमें यहाँ पर ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सा कच्चापन निकलने तक ही भूनना है। 1 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। अगर आपको पसंद नहीं है तो इसे स्किप कर दे। इसके बिना भी मैक्रोनी का टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। अब डालेंगे इसमें टमाटर और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, मिक्स कर देंगे। 1 मिनट के बाद सारे मसाले डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर जल्दी से अपना पानी छोड़ने लग जाए इसके लिए मैं यहाँ पे ढक दूंगी। 2 मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे। यहाँ अभी टमाटर अभी पूरी तरह से गले नहीं है। इस स्टेज पे हम डालेंगे सब्जियां, ताकि जब तक सब्जियां भूनेंगे मसालों के साथ तब तक टमाटर पूरी तरह से पक जाएगा। मिक्स करेंगे अच्छे से। आप मैक्रोनी में अपने मनपसंद की कोई भी सब्जियां डाल सकते हैं। 1 मिनट के लिए ढक देंगे फिर से। ये देखिए मैक्रोनी का मसाला पूरी तरीके से तैयार है। मसाले पूरी तरह से पक गए हैं और सब्जियां भी। अब हम यहाँ पर 2 चम्मच टमाटो केचप डालेंगे। इसे भी एक बार मिक्स कर देंगे। अब बारी आती है मैक्रोनी ऐड करने की। ये हमने मैक्रोनी ऐड कर दिया है। अब इसे बहुत ही अच्छे से मसालों में मिक्स करेंगे। अगर आप बच्चों के लिए मैक्रोनी बना रहे हैं तो तीखा कम डालें और सब्जियां बहुत सारी डालें। मैक्रोनी को तब तक मिक्स करते रहना है जब तक कि सारी मैक्रोनी मसालों से कोट ना हो जाए। हमारी इंडियन स्टाइल वेज मैक्रोनी बनकर तैयार है। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।